गुड्डू का धमाकेदार dazzling डिस्को डांसर परफॉर्मेंस। भाई गुड्डू दादा, भाई तुम क्या कर रहे हैं? गुड्डू नहीं चुगली दादा, डिस्को डांसर गुड्डू। अरे बाबा गुड्डू, आज तुमको अपना टैलेंट शो नहीं करना, बल्कि दूसरों का टैलेंट जज करना है। हाँ, मगर स्टेज और ऑडियंस दिखे और गुड्डू परफॉर्म न करे, इम्पॉसिबल। लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज वेलकम आज का टैलेंट हंट का ग्रैंड मास्टर गुड्डू द ग्रेट। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। तो आसपास देश विदेश ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ से आए मेरे दोस्तों को गुड्डू का वेलकम। सो माय फ्रेंड्स, गुड्डू सर्कस को तलाश है ऐसे सुपर टैलेंटेड कलाकारों की जो जब अपना करतब दिखाएं तो आसमान में सुराख हो जाए, उसकी फुर्ती देखकर बिजली को करंट लग जाए और जिसका शानदार वजनदार परफॉर्मेंस देखकर ऑडियंस को मजा आ जाए। तो दूध ज्यादा पानी कम, दिखा दो अपना दम। टैलेंट हंट शुरू किया जाए। ओह, क्रैश लैंडिंग, बैड लक। नेक्स्ट। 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 हो गया, सारी दुकान साफ कर दी बॉस। तो ये हार क्या पुलिस वालों के लिए छोड़ दिया? बस हम यहाँ रातों को जागकर चोरी कर रहे हैं और ये फर्राटे से खर्राटे भर रहा है। हाँ बॉस, हमारे चोरी के चर्चे पूरे शहर में होने चाहिए ना। चोरी हो गई। चोरी हो गई? हाँ, चोरी हो गई। अरे चोर, अरे चोर पकड़ो पकड़ो। चाहे आकाश में हो या पाताल में, रॉकी जुर्म को सूंघ निकालता है। 1 मिनट। सर, हमारे यहाँ चोरी हो गई है। इंस्पेक्टर रॉकी के इलाके में चोरी? जब तक मैं वापस नहीं आ जाता तब तक तुम वहीं लटके रहना। ये भी गया काम से। अरे यार, ध्यान कहाँ है? फोकस, फोकस। नेक्स्ट। नेक्स्ट। हाँ तेरी की। नेक्स्ट।
क्या? जब तक पुलिस पीछा ना करे चोरी करने का मजा ही नहीं आता। सही कहा। इंस्पेक्टर रॉकी जुर्म को सूंघ निकालता है। इस शहर में चोरी करने वालों के लिए मैं हमेशा के लिए नो एंट्री का बोर्ड लगा देता हूँ। वाह, क्या एंट्री है। ये हम कहाँ गए बॉस? गुड्डू सर्कस टैलेंट हंट। अरे वाह, क्या सही जगह भेजे हो इंस्पेक्टर। अब तो गुड्डू सर्कस के साथ नए नए शहरों में घूम घूम कर चोरियां करेंगे। ये डांसिंग स्टार्स हैं या स्लीपिंग स्टार्स? ये कैसा टैलेंट है? 1 2 3। गुड्डू खुश हुआ। ये तो अंत भला तो सब भला हो गया। फ्रेंड्स, भाइयों, दोस्तों, बड़ीज, छोटे बड़े, लेडीज एंड जेंटलमैन, आया मजा? मुझे भी बड़ा मजा आया क्योंकि फाइनली एंड आखिरकार गुड्डू सर्कस का टैलेंट हंट यही होता है। The end. So meet our new members. फंकी, डंकी, चंकी। तो मेरे सुपर टैलेंटेड दोस्तों, वेलकम एंड स्वागतम टू गुड्डू सर्कस। वाह बॉस, अब तो हम सर्कस वाले हैं। खूब चोरी करेंगे और कोई हमें पकड़ भी नहीं पाएगा। क्या बात है मोती हवलदार? आजकल फलाना सिटी में बहुत चोरियां होने लगी हैं, इसीलिए हमें सभी गाड़ियों की तलाशी का ऑर्डर है। अरे फंस गए बॉस। ये तीनों कौन है? तीनों? ओह, अच्छा, वो तीनों हमारे सर्कस के नए मेंबर्स हैं। कमाल के डांसर्स हैं। इनकी परफॉर्मेंस देखने जरूर आना सर्कस। बच गए। Welcome my friends. This is our circus, Guddu Circus. अरे बॉस, ये नाच गाना करते रहेंगे तो अपना ओरिजिनल काम यानी कि चोरी कब करेंगे? आज के शो से ठीक पहले डायमंड शॉप और फिर बैंक। कहाँ की तैयारी हो रही है? टेल? अरे पहले जम के प्रैक्टिस तो कर लो दोस्त, फिर जितना मर्जी घूम लेना, क्योंकि आज शाम तुम्हारा पहला शो है। डोंट वरी गुड्डू। टाटा, गुड बाय। यार बहुत हो गई प्रैक्टिस। ओए बल्लू भोले, इतनी जल्दी थक गए हैं? कोई मजाक ना कर, सुन रहा के। हाँ ओके, प्रैक्टिस ओवर। हमारा पहला टारगेट डायमंड शॉप, उधर चलो। मान गए सर, आज तो एक भी कंप्लेंट नहीं आई। इंस्पेक्टर रॉकी के होते हुए। इंस्पेक्टर रॉकी, हमारे यहाँ चोरी हो गई। What? इंस्पेक्टर रॉकी के इलाके में चोरी, वो भी दिन दहाड़े? अभी आया। कितने लोग थे और देखने में कैसे थे? 3 लोग थे। उनके मुंह पर पट्टी
हट्टी बंदी थी। सर, ये देखिए सर। फिर से 3 लोग। इन्होंने तो सर्कस के कपड़े पहन रखे हैं और फलाना नगर में सिर्फ एक ही सर्कस है। तो क्या गुड्डू? और कमाल की बात यह है सर कि गुड्डू के यहाँ आज ही 3 नए परफॉर्मर्स आए हैं। अच्छा, गुड्डू, हमारा तीनों नया परफॉर्मर तो कहीं दिख ही नहीं रहा हैं? नहीं दिख रहे? कहाँ गए होंगे? ये तुमसे बेहतर किसे पता होगा गुड्डू? ओहो, इंस्पेक्टर रॉकी, वेलकम। कहाँ है ये तीनों? ये तीनों? ये तीनों कौन है? हमें क्या पता? मैं तो अपने 3 परफॉर्मर्स को ढूंढ रहा हूं। मगर ये जैकेट तो हमारी है। कहीं उनकी जैकेट चोरी तो नहीं हो गई? जुर्म कैसा भी हो, रॉकी उसे सूंघ निकालता है गुड्डू। अब जल्दी से बता दो कि चोरी का माल कहाँ छुपाया है। चोरी का माल? मतलब कि ये तीनों तुम्हारे लिए चोरी करते हैं और चोरी का माल यहाँ छुपाते हैं। सही सूंघे हैं। पहले डायमंड शॉप और फिर बैंक। अच्छा, तो अपनी नकली परफॉर्मेंस दिखाकर गुड्डू को बुद्धू बनाया। अब गुड्डू तुम्हें असली परफॉर्मेंस दिखाएगा। अब ज्यादा सोचने से फायदा नहीं गुड्डू, निकालो अपना माल। एक मिनट, ये कहाँ का फोटो है? फलाना सिटी का। मेरा मतलब है कि आपको ये तस्वीर कहाँ से मिली? सीसीटीवी से। अरे यार, ये तस्वीर पोपटलाल की डायमंड शॉप में हुई चोरी की है। ये बात, यानी कि अब वो लोग बैंक में चोरी करने वाले हैं। इंस्पेक्टर, अब आप आराम से निश्चिंत होकर हमारा शो एंजॉय करें और शो खत्म होने से पहले वो तीनों आपके सामने होंगे। शो खत्म होने से पहले? यानी कि 1 घंटे में? Are you sure? 100%, बोले तो 100% श्योर। गुड्डू, तुमने हमेशा सबकी हेल्प की है, इसलिए मैं तुम्हें एक मौका देता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारा कमिटमेंट फेल हुआ तो? इंस्पेक्टर रॉकी, चांद पे पकोड़े बन सकते हैं, मार्स पे करेला उग सकता है, सूरज दक्षिण से निकल सकता है, मगर गुड्डू का कमिटमेंट कभी फेल नहीं हो सकता। आप बस 3 हथकड़ियां तैयार रखें। तुम लोग शो शुरू करो, मैं अभी आया। हाय, हेलो, गुड इवनिंग। लेट्स वेलकम आवर फर्स्ट परफॉर्मर, बोलू। इतने सारे पैसे? अरे देखने का टाइम नहीं है, जल्दी भर, जल्दी जल्दी। ये तुम ठीक नहीं कर रहे हो। अगर तुमने मुंह बंद नहीं रखा तो मैं इससे भी बुरा कर सकता हूँ, समझे? ओ तेरी, बैंक तो बंद है। मगर बिना ताला लगाए लगता है अंदर कोई है। अरे यार, कुछ सुनाई नहीं दे रहा। हाँ? आइडिया। कान लगा के हाइशा। कुछ समझ में नहीं आ रहा है। यहां से ट्राई करता हूं, ऊपर चढ़ता हूं। हाँ? अरे ये कहां से आ टपका? सॉरी, वो मैं अपने दोस्तों को ढूंढ रहा था और तुम लोग। अरे मुझे पता था तुम लोग यहीं होगे। पता भी है कि उधर सर्कस ऑडियंस कितनी देर से तुम लोगों का वेट कर रही है और तुम लोग इधर। वेरी बैड। चलो, तो यहाँ से चुपचाप निकल जा गुड्डू, नहीं तो तुझ पर ऐसा असर करूंगा कि तू जिंदगी भर नहीं भूलेगा। अच्छा, चल दिखा। एक मिनट, टाइम प्लीज। ये रिहर्सल है। हाँ? ओके, फाइनल एक्ट तो तुझे गुड्डू सर्कस में ही करना पड़ेगा।
ओके चल शुरू हो जा। अरे सर्कस एक्ट में एक्शन कहां से आ गया? कौन सा डायलॉग मारूं? हाँ, छोटे गुड्डू जब धोता है तब सामने वाला बहुत रोता है। मुझे रुलाएगा? ये टाइम अप। कृपया पैसा काउंटर नंबर 3 पर जमा करवाएं। थैंक यू गुड्डू, थैंक यू। गुड्डू है नाम, एंटरटेनमेंट है काम। वाह, क्या एंट्री है। Ladies and gentlemen, presenting डांस का दम। 1, 2, 3, 4। नाच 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 नाचो मेरी जान, फ्लॉप हो गया तुम्हारा जीनियस प्लान, बंद हो गई तुम्हारी चोरी की दुकान, अब बैंड बजेगा तुम्हारा डिश डूम डांस। डिश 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 डूम डांस, डिश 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 डूम डांस। अरे बाप रे। डिश डूम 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 डांस, डिश डूम डूम डांस डांस डांस। देख के सुपर कूल इनका डांस, मैंने इनको दिया था एक गोल्डन चांस। पंजे से मेरे बचना है मुश्किल, चाहे जाओ तुम इटली या जाओ तुम फ्रांस। पुलिस को तुमने खूब छकाया, मुझे भी तुमने बुद्धू बनाया। बैंक लुटेरो, हीरो के चोर, हम सबको तुमने भाई खूब नचाया। अब नाचने की बारी है तुम्हारी, एंटरटेन होगी ऑडियंस सारी। नाच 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 नाचो मेरी जान, फ्लॉप हो गया तुम्हारा जीनियस प्लान, बंद हो गई तुम्हारी चोरी की दुकान, अब बैंड बजेगा तुम्हारा डिश डूम डांस। डिश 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 डूम डांस, ऑलराइट। डिश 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 डूम डांस, डिश डूम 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 डांस, डिश डूम डूम डांस डांस डांस। So, what's next? कथक। लो इंस्पेक्टर रॉकी, ये कहीं आपको तो नहीं बुला रहा? थैंक यू गुड्डू, चोरों को पकड़वाने के लिए नहीं, इतना अच्छा शो दिखाने के लिए। थैंक यू इंस्पेक्टर रॉकी, आपको पसंद आया?